بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعد الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله اللہ تبارک و تعالی وحدہ لا شریک کا بے پایا فضل و کرم اور احسان و انعام ہے کہ جس نے باعث تخلیق کائنات رحمت للعالمین شافع روز جزا حضور سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک وسیلہ سے ہم سب کو دولت ایمان عطا فرمائی. اللہ تبارک و تعالی کما حق ہو ہمیں اس دولت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی کی مدد و نصرت سے جس موضوع پر ہماری گفتگو جو ہے وہ جاری و ساری ہے وہ اسلام کے معاشرتی آداب ہیں کہ مسلمان معاشرے میں مسلمانوں کو ایک دوسرے کے ساتھ معاملات میں کس طرح جو ہے وہ رویہ رکھنا چاہیے اور خاص طور پر وہ وجوہ وہ اسباب وہ ریزنز جن کی وجہ سے انسانی معاشرہ مسلمانوں کا معاشرہ جو ہے وہ لڑائی جھگڑے کا شکار ہو جاتا ہے اور انسان آپس میں ایک دوسرے سے ناراضی تک کا جو ہے وہ اسباب ایسے بن جاتے ہیں بندہ جو ہے وہ ناراض ہو جاتا ہے لڑ پڑتا ہے جھگڑا ہو جاتا ہے فتنہ فساد جو ہے ان چیزوں سے پھیلتا ہے. وہ چیزیں قرآن مجید نے اس مقام پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا بیان فرمایا ہے. ان میں سے تین چیزیں جو ہیں ان کا بیان ہم الحمدللہ کر چکے ہوئے ہیں. آج ان میں سے چوتھی چیز کا جو ہے وہ بیان ہوگا انشاءاللہ. پہلی چیز جس سے اللہ کریم نے ان آیات میں اہل ایمان کو منع کیا وہ یہ ہے کہ مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں جو ہیں وہ ایک دوسرے کا مذاق نہ اڑایا کریں, یعنی حقارت کی بنا پر, نفرت کی بنا پر, یا کسی کے پاس ایک خوبی ہو دوسرے کے پاس نہ ہو اس خوبی کی بنا پر. ان چیزوں پر فرمایا کہ کوئی شخص کسی کا مذاق نہ اڑائے.
दूसरा हुक्म ये बयान फरमाया कि मुसलमान आपस में एक दूसरे पर ताना जनी और इल्ज़ाम तराशी ना करें, एक दूसरे पर ताना जनी और इल्ज़ाम तराशी ना करें। और तीसरा फरमाया कि कोई भी मुसलमान एक दूसरे को ऐसे नामों से याद ना करें कि जो नाम सुनना जो है वो किसी मुसलमान को पसंद ना हो, कि आप ऐसा नाम किसी का बुला दें, ऐसा नाम किसी का रख दें जो नाम सुनकर उसको परेशानी हो, वो अच्छा फील ना करता हो। ऐसा नाम भी किसी का मुसलमान जो है बुरे नामों के साथ एक दूसरे को ना पुकारे। चौथी चीज़ जिसका इस आयत मुबारक में जिक्र है, फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज्तनिबू कसीरन मिनज़्ज़न, फरमाया ए अहले ईमान ज़्यादातर गुमानों से बचा करो, ज़्यादातर गुमानों से बोलिए ना बचा करो। क्यों बचा करो? इन्ना बाद ज़न्नी इस्म, फरमाया बेशक कई गुमान ऐसे होते हैं जो कि गुनाह होते हैं, गुमानों में से कई गुमान ऐसे हैं जो कि गुनाह होते हैं, और जब गुनाह होगा तो उस पर साफ ज़ाहिर है आखरत में अजाब जो है वो दिया जाएगा। अब इस आयत मुबारक में भी तीन चीज़ें हैं। ये पहली चीज़ है आज जिसका बयान करते हैं, जितना अल्लाह तबारक व तआला को मंजूर हुआ, बकियों का इंशाअल्लाह ताला बकिया का बाद में बयान करेंगे। सबसे पहले तो ये चीज़ समझने वाली है कि गुमान किसे कहा जाता है। गुमान एक इंसानी ख्याल है जिसमें कन्फर्मेशन नहीं पाई जाती, यानी कोई आप जिसको हम यकीन नहीं कहते, यानी यकीन होता है एग्जैक्ट सूरत हाल कन्फर्म, और गुमान ऐसी चीज होती है कि जिसमें कन्फर्मेशन नहीं होती, यकीन नहीं होता, और वो एक ख्याल होता है जो सही भी हो सकता है और उसमें गलती का चांस भी मौजूद होता है। यानी आप किसी शख्स के मुतल्लक या किसी चीज़ के मुतल्लक एक गुमान जो है वो कायम करते हैं, भाई फलां शख्स ऐसा है। अब वो जो एक आपका अपना गुमान या अपना ख्याल है, वो शख्स बिलफर्ज वैसा नहीं है, तो आपका गुमान और ख्याल गलत हो गया। चूंकि आपके पास कोई मुसद्दका इत्तला या कन्फर्म इंफॉर्मेशन जो है वो नहीं, बस आपके ख्याल है। ये नफ्सियाती तौर पर ये कुरान मजीद का इतना अजीम पैगाम है, इतना अजीम पैगाम है, अगर हम इसको कमा हक्को हो समझने की कोशिश करें तो मैं समझता हूँ कि हमारी आपस में जो नाराज़गियाँ होती हैं, हमारी आपस में जो सूरत हाल बन जाती है, बरादरी में लोग एक दूसरे से लड़े होते हैं, नाराज़ होते हैं, और जब आप मामले की तह तक पहुंचने की कोशिश करें तो शायद सिवाय बदगुमानी के कुछ भी बाहर नहीं निकलता। दोस्त दोस्त से नाराज़ हो जाते हैं, भाई भाई से जुदा हो जाते हैं, बहनें बहनों से लड़ पड़ती हैं, सास बहू से लड़ पड़ती है, ये जो कंडीशन है हमसाया हमसाए से लड़ पड़ता है बातों की बिना पर। वो बातें जो हैं वो क्या हैं? पॉसिबल है उनमें बहुत सी बातें जो हैं वो खाली गुमान होते हैं। क्या होते हैं बोलिए? खाली गुमान होते हैं। मसलन मिसाल के तौर पर मैं पहले इस चीज़ को वादे करता हूँ, एक शख्स जो है वो किसी से अपना बीपी जो है वो चेक करवाने के लिए गया, ब्लड प्रेशर जो है उसने चेक करवाया या खुद चेक किया। बीपी ऑपरेटर्स जो है ब्लड प्रेशर का वो जो आला है उसने तीन चार दफ़ा चेक किया बिलफर्ज। अगर तीन दफ़ा उसने चेक किया तो दो दफ़ा चेक करने से बीपी जो है वो नॉर्मल आया, तीसरी दफ़ा जब चेक किया तो बीपी जो है वो अब नॉर्मल आया,
अब इंसान जो है वो सोचेगा इस बात पर कि यार दो दफा तो नॉर्मल रिजल्ट आया है, इसका मतलब है कि मेरा ब्लड प्रेशर जो है वो ठीक है। बोलिए, यही सोचेंगे ना। अब साथ एक हल्का सा ख्याल ये भी होगा, नहीं यार एक दफा तो मशीन ने कहा ये अब नॉर्मल है, तो हो सकता है मेरा बीपी जो है वो अब नॉर्मल हो। इनके कैलकुलेशन जो मशीन ने दिए, दो दफा उसने नॉर्मल दिए, एक दफा उसने अब नॉर्मल दिए, लेकिन ज्यादा तवज्जो इस तरफ जाएगी, नहीं मैं बिल्कुल नॉर्मल हूं, मैं ठीक हूं, कोई ऐसा मसला नहीं है। लेकिन एक एहसास ऐसा रहेगा जरूर, नहीं यार हो सकता है मशीन का दो दफा का रिजल्ट ठीक ना हो, एक दफा का ठीक हो। यानी ये जो चीज है जिसमें कंफर्मेशन नहीं पाई जाती, जिसमें यकीन नहीं पाया जाता, एक गुमान हल्का सा मौजूद जरूर रहता है, नहीं यार हो सकता है ये बात दुरुस्त हो और हो सकता है ये बात गलत हो, उसको गुमान कहा जाता है। और ये जो गुमान है ये अच्छा भी हो सकता है और बुरा भी हो सकता है। गुमान अच्छा भी होता है और बोलिए बुरा भी होता है। अच्छे गुमान को दीन में कहते हैं हुस्ने जन। क्या कहते हैं बोलिए? हुस्ने जन, किसी के मतलब अच्छा सोचना, अच्छी सोच रखना, पॉजिटिव सोच रखना। और बुरे गुमान को हमारी उर्दू में कहा जाएगा बदगुमानी करना। क्या करना? बदगुमानी करना। अब ये जो चीज है हुस्ने जन रखना या बदगुमानी रखना, ये इंसान के अपने ऊपर जो है ये डिपेंड करता है। और बहुत से मामलात में ऐसा होता है कि आप एक ऐसा गुमान कायम कर लेते हैं जो सिर्फ आपकी अपनी जहनी सोच है। इनको अलग अलग बिठा दे दोनों। जो आपकी अपनी जहनी एक सोच है, और जब आप नजदीक जाते हैं या मामले का खोज लगाते हैं या मामले की तह में उतरते हैं तो बात कुछ और निकल आती है, फिर सिवाय शर्मिंदगी के हासिल कुछ नहीं होता। इस बदगुमानी की वजह से हमारी जिंदगी की जो ऑब्जर्वेशन है वो ये है कि लोग इतनी ज्यादा बदगुमानी भी फैलाती इतनी ज्यादा बदगुमानी भी फैलाते हैं कि घरों में तलाकों तक नौबत जा पहुंचती है। दीन से हम इतना दूर हैं इस मामला के अंदर कि बात करने से पहले सोचने का रवाज मौजूद नहीं है। 10-10 साल पहले, 15-15 साल पहले, 20-20 साल पहले की बातें हैं। अगर आप मेरी इस बात को समझे जो मैं अर्ज कर रहा हूं, अगर तो कोई शख्स जो बात को सोच कर करने का आदी है या उसके पास ये इंफॉर्मेशन है कि दीन बात करने का भी सलीका बताता है, आप यकीन कर लें उसके लिए मेरी ये बातें लाखों की हैं, लाखों की बातें हैं ये। और अगर कोई शख्स जो है वो बस अपने नफ्स में या अपने मन में या अपने जी में जो आता है वही करता चला जाता है, उसको शायद इन बातों की उस अहमियत का एहसास नहीं होगा जो अल्लाह तबारक व तआला के कुरान ने एहसास दिलाया है मुसलमानों को। अब एक मिसाल में दे देता हूं ताकि आप बात को समझ जाएं। आप सड़क पर खड़े थे और खड़े खड़े आपने देखा कि बड़ी अच्छी बड़ी आला किस्म की गाड़ी जो है वो सड़क से गुजरी, अच्छी कीमती गाड़ी जो आम लोगों के पास भी नहीं होती, अब यूं कह लें फिरारी गुजरी वहां से। या जो बंदा हमेशा छोटी और हल्की गाड़ी पे रहा है उसने देखा पाकिस्तान में सड़क पर खड़ा था बड़ी आला दर्जे की एक प्राडो जो है वो जीटी रोड से गुजरी जी, या कोई BMW गुजरी, या कोई बड़ी ML और CLK जो है वो गुजरी, मर्सिडीज वालों की बड़ी अच्छी आला किस्म की गाड़ी गुजरी। वो बंदा सड़क पर खड़ा है, उसने देखा कि यार ये गाड़ी तो बहुत कम लोगों के पास होती है, बहुत कम लोग इतने अमीर होते हैं। उसने जो अपना ख्याल जाहिर किया वो ये था, क्या हो यार जिन्नी देर तक ना आराम ना कमाइए ते जिन्नियाँ गड्डियाँ लैन नहीं आंदियाँ। आप बात समझ रहे हैं? ये होता है गुमान। यानी जो फौरी तबसरा जो हमारा मिलियो है, जो हमारा कल्चर है, जो हमारा एटमॉस्फियर है, उसमें हम ऐसे ही लोग हैं।
भाई वो अच्छी गाड़ी गुजरी तो साथ ही ये तबसरा कर दिया, यार जिन्नी देर तक आराम नहीं ना कमाई दा ऐं दी गड्डी लैण नहीं जी होंदी। अच्छा आप किसी गली से गुजर रहे हैं, यहाँ पर आप बिगदोई की तरफ गए या किसी दूसरे इलाके की तरफ गए, बड़े आला क्लास के विले और बड़ी अच्छी खूबसूरत कोठी, करोड़ों रुपए लगा कर किसी ने मकान बनाया, अब खबर ही नहीं कि ये है कौन, इसका जरिया आमदन क्या है, इसका सोर्स ऑफ इनकम जो है वो क्या है, इस चीज की खबर नहीं कि वो किस तरह माल को कमा रहा है। बस गुजरे देखा 2-3-4-5 करोड़ का अजीम महल किसी का खड़ा है, हम पास से गुजरे, पास से गुजरते हुए हमने ये बात की, यार जिन्नी देर तक चर्च ना ना बेचो ऐ कोठियां बन दी नीचे। ये होता है गुमान, एक ख्याल बाजार कर देना, अगले बंदे का पता ही कोई नहीं कि वो है कैसा। जिस तरह ये इम्कान मौजूद है इसको बस गुमान कहते हैं। अगर ये इम्कान मौजूद है कि इतनी अच्छी गाड़ी लेने के लिए जो मिलियनों में आती हो बंदा हराम कमाए तो फिर मिलती है, ये गुमान है ना, इसको गुमान कहते हैं। लेकिन एट द सेम टाइम ये भी तो पॉसिबल है कि उसने जो गाड़ी ली है वो मुकम्मल तौर पर हलाल के पैसों से ली हो, पॉसिबल है या नहीं बोलिए, क्या हलाल का पैसा इतना ज्यादा नहीं हो सकता, हलाल में तो बरकत ही बड़ी होती है। अगर हम आम तौर पर देखते हैं कि लोग जो है वो हराम कमाई करते हैं, तो जब हमने किसी की महल नुमा कोठी देखी, बड़ा आला मकान देखा, तो हमने फौरी तबसरा कर दिया भाई जहां पर ये ऑप्शन एक मौजूद है कि बंदा जो है वो हराम से कमाता है फिर इतने पैसे होते हैं, एट द सेम टाइम उसी लम्हे में ये ऑप्शन भी तो मौजूद है कि कोई बंदा हलाल का कमा कर उससे भी आला मकान बना सकता है, ऑप्शन मौजूद है या नहीं बोलिए, उसी तरह ये भी ऑप्शन मौजूद है। इससे ये चीज ज़हन में आती है कि बंदा खुद तवज्जो ज़रा मेरी तरफ करें कि बंदा खुद जो है वो क्या सोचता है, ये बात याद रख ले, उस बंदे का कुछ नहीं गया, ना तो उसका महल गिरा आपके कहने से, ना उसकी गाड़ी का एक्सीडेंट ही हो गया आपके कहने, कुछ भी नहीं बिगड़ा उसका, और उसका कुछ बिगड़ना भी कोई नहीं। ये जो गुमान हमने कायम कर लिया, अगर वो बंदा मोमिन था, अगर वो बंदा मुसलमान था, उसके मुतल्लक ये जो बुरा गुमान हमने कायम किया ना, ये बुरा गुमान हमारे लिए गुनाह है। ये जो हमने बुरा सोचा, बदकिस्मती के साथ हमारे इस दौर के जितने भी जहनी और फिक्री फितने हैं, जहनी और फिक्री फितने, उनमें से ये एक फितना मैं इसको समझता हूं, एक आजमाइश है ये अब मुसलमानों पर बन गई दीन से दूर रह रहकर, कि अक्सर मामलात में, जिंदगी के अक्सर मामलात में हम नेगेटिव माइंड हो चुके हैं, नेगेटिव माइंड है हम। अच्छे से अच्छा मामला हो, अच्छे से अच्छा मामला हो, उस पर भी जब हमारी सोच का अंदाज शुरू होता है तो वो सोच पॉजिटिव से नहीं शुरू होता, वो नेगेटिव सोच से शुरू होता है। और ये जो नेगेटिव सोच है, याद रख लें, इस नेगेटिव सोच ने हमारी मुआशरती जिंदगी को अजाब का भी शिकार किया हुआ है, इसके बावजूद हम उस नेगेटिव सोच से बाज नहीं आने वाले। ये नेगेटिव सोच जो है इसको दीन में बदगुमानी करना कहते हैं, इसको क्या कहते हैं बोलिए, दीन में बदगुमानी करना, कि हम हर मामले में एक मोमिन की तरफ नेगेटिव सोच की निस्बत कर देते हैं, बदगुमानी का उसकी तरफ जो है वो इजहार जो है वो कर देते हैं। इसमें एक बात वैसे और भी होती है, वो भी इंसानी मुआशरे में, वो ये, वो बात ये होती है कि बाज़ औक़ात बंदे को अपना करैक्टर चूंकि पता होता है, ऐसा भी होता है मसलन अगर कोई शख्स जो है वो खुद बददियानत है, खुद क्या है बोलिए, बददियानत है, बिलफर्ज अल्लाह ना करे कोई हो, अगर बिलफर्ज कोई बददियानत है तो वो जिसको भी देखेगा उसको बददियानत ही समझेगा। अगर कोई शख्स बिलफर्ज झूठा है तो वो जिसकी भी बात सुनेगा कहेगा नहीं यार ये झूठ ही बोल रहा है प्या। अगर खुद कोई शख्स कमाई करते हुए हलाल और हराम का ख्याल रखने वाला नहीं है
तो वह जिसकी भी आला गाड़ी, आला कोठी, आला मकान देखेगा वो हराम से शुरू हो जाएगा। यानी बाज लोगों को अपना चूंकि करैक्टर खुद याद होता है इसलिए वो जाहिर हो जाते हैं उनकी जुबानों से। ये जो चीजें हैं हजरत इमाम गजाली अलैह रहमत ने एक चीज लिखी है, बड़ी आला और नफीस चीज है, ये बात जरा समझें। आप लिखते हैं अगर कोई शख्स गली बाजार में किसी मुसलमान को देखे कि उसके मुंह से शराब की स्मेल आ रही है, किस चीज की स्मेल? शराब की स्मेल आ रही है। इमाम गजाली अलैह रहमत लिखते हैं कि उस मोमन की तरफ भी कोई शख्स बदगुमानी की निस्बत ना करे। अगर बंदा मोमिन है, मुसलमान है, तो जहां पर यह इम्कान है कि उसने खुद पी है, इमाम गजाली अलैह रहमत ये फरमाते हैं कि वहां पर यह भी तो गुमान किया जा सकता है कि पॉसिबल है इसको जबरन किसी ने पिला दियो। इम्कान तो मौजूद होता है ना, बोलिए मौजूद होता है या नहीं? मौजूद है। यारो दोस्तों में कहीं बैठो, उन्होंने जबरन जबरदस्ती उसके मुंह पर उंडेल दियो, यह भी तो गुमान किया जा सकता है। और ये इंतहाए तकरीम इंसानियत है, इससे बढ़कर इंसान की इज्जत नहीं की जा सकती। आज हकूक इंसानी का शोर है सारी दुनिया में। कुरान मजीद की ये जो आयात है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो दीगर फरामीन है इन मौजूआत पर, इससे बढ़कर इंसानी राइट्स का कोई कॉन्सेप्ट मौजूद नहीं है, कोई तसव्वुर नहीं आप कायनात को पेश कर सकते हैं। इमाम गजाली फरमाते हैं कि बंदे के मुंह से शराब की स्मेल भी आ रही है और बंदा मोमिन हो, तो ये जहां पर गुमान मौजूद है कि उसने खुद पी होगी, वहां पर यह भी गुमान किया जा सकता है कि पॉसिबल है जबरन किसी ने उसके ऊपर उंडेल दी हो। क्यों? इसलिए ज्यादा जरूरी है कि आप लोगों को या हमें या आम लोगों को इस बात पर मुतय्यन और मुकर्रर नहीं किया गया कि हम जाकर किसी के मामलात का खोज लगाएं। हमारे ऊपर शरी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये नहीं है कि हम लोगों के मामलात का खोज लगाते रहें, ना ही शरीयत हमसे यह तकाजा करती है कि हर बंदे को सीधा हम नहीं जाके करना है। शरीयत का पहला तकाजा और शरीयत का पहला खराब और शरीयत की फर्स्ट डिमांड जो मुसलमान के ऊपर है, वो मोहल्लेदारों को, हमसायों को, गली वालों को, मोहल्ले वालों को और दीगर लोगों को देखना है ही नहीं। शरीयत की पहली डिमांड यह है कि बंदे खुदा अपने आप को खुद देख, यह शरीयत की पहली डिमांड है कि अपने आमाल की तरफ खुद तवज्जो कर, लोगों को छोड़। शरीयत तकाजा यह करती है कि अपने आप को पहले देख के तू खुद क्या है। हजरत इमाम गजाली अलैहि रहम ने जो ये बात लिखी, ये शर्फ इंसानियत की इंतहाई आला सूरत है कि मुसलमान की तरफ बदगुमानी जो है वो ना की जाए, बल्कि अच्छा गुमान जो है उसको कायम रखा जाए, अच्छा गुमान जो है उसको कायम रखा जाए। और ये जो गुमान है जिसे कुरान मजीद ने फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनुज्तनिबू कसीरन मिनज़्ज़न, फरमाया ए अहले ईमान बहुत ज्यादा जो हैं वो बदगुमानियां जो हैं उनसे बचा करो, बहुत ज्यादा बदगुमानियों से बचा करो। ये जो गुमान है इनकी तीन चार सूरतें होती हैं। बाज़ औक़ात गुमान करना जो है ये मुस्तहब होता है और बाज़ औक़ात गुमान, बाज़ औक़ात गुमान जो है ये वाजिब होता है और बाज़ औक़ात गुमान जो है ये हराम होता है। आम मुसलमान है ना, आम मुसलमान जिसने कलमा पढ़ा है मुसलमान है, आमाल में पुख्ता नहीं है, हमारी तरह गुनाहगार से आकार मुसलमान है, आमाल उसकी कोई बहुत ज्यादा अच्छे नहीं, मगर दायरे इस्लाम में दाखिल है, उसके मुतल्लक भी हुस्ने जन रखना यानी पॉजिटिव सोच रखना, अच्छा गुमान रखना, यह जो है दीन इस्लाम में शरी तौर पर यह मुस्तहब है। ये क्या है? बोलिए सारे, बोलिए क्या है? मुस्तहब है। यानी कम से कम जो राइट इंसान को इस्लाम दे रहा है उसके दायरे के अंदर आने के बाद, कि जो बंदा आम मुसलमान है बस, कोई आमाल का बहुत ज्यादा पुख्ता नहीं है,
उसके मुतलक भी दीन कहता है कि बदजनी नहीं करनी, बदगुमानी नहीं करनी। उसके मुतलक भी हुस्ने जन रखना है, अच्छा ख्याल, पॉजिटिव ख्याल आपने रखना है। और ये पॉजिटिव ख्याल रखना, अच्छा गुमान रखना, ये दीन में आम बंदा मोमन के लिए ये मुस्तहब है। यानी मुराद से ये है कि जिस बंदे ने आम इंसानों, आम मुसलमानों के मुतलक अच्छा गुमान किया, अच्छी सोच रखी, पॉजिटिव सोचा उनके आमाल के मुतलक, पॉजिटिव ख्याल किया, तो उसको ऐसा ही सवाब है जैसे कोई मुस्तहब अमल करने का सवाब होता है। ऐसा गुमान जो है ये हुस्ने ज़न रखना, ये मुस्तहब होता है। और बाज़ औक़ात जो है हुस्ने ज़न रखना ये वाजिब होता है। बाज़ औक़ात हुस्ने ज़न रखना क्या है, बोलिए, वाजिब है। वाजिब हुस्ने ज़न क्या होता है, अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पाक के मुतल्लिक ये हुस्ने ज़न रखना, ये गुमान रखना कि अल्लाह तबारक व तआला हमारे साथ कब्र व हशर में अच्छा मुआमला करेगा, ऐसा गुमान रखना ये मुसलमानों पर वाजिबात में से है कि बंदा ये सोचे और ये ख्याल करे कि अल्लाह तबारक व तआला रोजे माशर मेरे साथ अच्छा सलूक फरमाएगा। हुस्ने ज़न रखे अल्लाह तबारक व तआला के साथ कि अल्लाह करीम हमारे साथ अच्छा मामला करेगा कब्र व हशर में। क्यों? कि वो इंसानी सारी रूए जमीन पर अगर समंदर के पानी के कतरे के बराबर भी किसी के गुनाह हों, और दरख्तों के पत्तों के मुताबिक भी किसी के गुनाह हों, और रेत और मट्टी के जर्रों के बराबर भी किसी के गुनाह हों, तो वो ज़ाते पाक उसको माफी देने के लिए किसी से पूछने की पाबंद नहीं है। वो जिसके चाहे, जितने चाहे, हवाओं के खलाओं के बराबर भी किसी के गुनाह हों, वो चाहे तो माफ कर सकता है। वो इन्नल्लाह अला कुल्ली शयइन कदीर है। वो जब चाहे, जहां चाहे, जिसके चाहे गुनाहों को माफ करे। वो सारी दुनिया का बदतरीन इंसान ही क्यों ना हो, वो चाहे तो क्यामत के दिन बगैर हिसाब किताब की उसे जन्नत अता फरमा दे, कोई उसे रोक नहीं सकता, किसे पूछने की उसे हाजत और जरूरत नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला के साथ उम्मीद का यह तल्लक कायम रखना और इस तल्लक का बयान करते रहना और उम्मत तक इसको पहुंचाते रहना कि अल्लाह तबारक व तआला के साथ लोगों हुस्ने ज़न रखो, अच्छा गुमान रखो, नेक गुमान रखो। इसलिए कि हदीसे पाक में फरमाया, अना इंदा ज़न्ने अब्दी भी, कि मेरे महबूब इनको बता दो कि मैं बंदे के गुमान के मुताबिक उसके साथ सलूक करता हूं, वो मेरे साथ जैसा मर्जी गुमान रख ले। फल यजुन भी माशा, वो चाहे तो जब्बार और कहार का गुमान रख ले, चाहे तो रहीम और करीम का गुमान रख ले, चाहे तो तवाब और रहीम का गुमान रख ले, वो चाहे तो तौबा कबूल करने वाले का गुमान रखे, रहीम का रखे, करीम का रखे, चाहे तो अजाब देने वाले का रखे। जो गुमान वो रखेगा उसके मुताबिक मैं उससे सलूक फरमा दूंगा। इसलिए उलमा ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला के साथ हुस्ने ज़न रखना यह वाजिबात में से, कि अल्लाह करीम यह बंदा उम्मीद रख के बस दुनिया से जाए। बतकाज़े बशरियत गुनाह होते हैं, गलतियां जो हैं वो होती हैं, मासूम ज़वात जो हैं वो सिर्फ अंबिया किराम की हैं। दैट्स ऑल। अंबिया के बाद कोई भी शख्स मासूम नहीं है। वो बड़े से बड़ा गुनाहगार हो, बड़े से बड़ा सियाकार हो, बड़े से बड़ा खताकार हो, सर से लेकर पांव तक गुनाहों में डूबा हुआ ही क्यों ना हो, मगर अल्लाह करीम की बारगाह से मायूसी ना रखे, उसके दीन पर अमल की कोशिश करे मगर उसकी बारगाह से मायूसी ना रखे। फरमाया, ला तकनतु मिन रहमतिल्लाह, ए लोगो अल्लाह की रहमत से कभी भी मायूस ना हो जाना। वो हजारों लाखों करोड़ों भी गुनाह किए हैं, आज भी तौबा कर ले, उसकी तरफ से रहमत के दरवाजे खुले हुए हैं, सारे माफ हो सकते हैं। यह कि अल्लाह तबारक व तआला के साथ हुस्ने ज़न रखना कि वो कब्र व हशर में हमारे साथ अच्छा मामला करेगा, यह वाजिबात में से। बाज़ ज़न और गुमान ऐसे हैं जो कि हराम है। इसी तरह बाज़ ज़न और गुमान क्या है, बोलिए, शरीयत में हराम है। उनमें से एक ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने और उसके प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
जो बातें दीन में दलाइल कतईया के साथ साबित हैं, यानी जो बिल्कुल वाज़ह हैं, गैर मुबहम हैं, जो अहकाम कुरान और सुन्नत में बिल्कुल क्लियर हैं, उन अहकाम की मुतलक कुरान और सुन्नत की क्लियरिटी के बावजूद कोई और गुमान रखना माज़ अल्लाह ये हराम है। ये क्या है बोलिए? हराम है। मैं मिसाल देता हूँ, फरमाया व अकीम सलात व आतु ज़का, फरमाया लोगों नमाज को कायम करो और ज़कात को अदा करो। कई बार हुक्म फरमाया, कई बार ना भी हो हुक्म एक बार भी काफ़ी होता है। कई बार जो फरमाया यानी नमाज का फ़र्ज होना ये कुरान और सुन्नत से वाज़े तौर पर साबित है। ज़कात का फ़र्ज होना ये कुरान और सुन्नत से वाज़े तौर पर साबित है। फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, ए अहले ईमान तुम पर जो हैं वो रोज़े जो हैं वो फ़र्ज कर दिए गए। रमज़ान के रोज़ों की फर्जियत जो है ये कुरान और सुन्नत से वाज़े तौर पर साबित है। फरमाया वलिल्लाहि अलन्नासि हिज्जुल बैति मन इस्तता इलैहि सबीला, काबतुल्लाह का हज करना कुरान और सुन्नत से वाज़े तौर पर साबित है। अब बात को समझ लें। फरमाया अहल्लल्लाहुल बैया व हर्रमर रिबा, अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए तिजारत को हलाल करार दे दिया है और तुम्हारे लिए सूद और रिबा को हराम करार दे दिया है। यह बात बिल्कुल वाज़े और क्लियर है। फरमाया इन्नमल खमरु वल मैसिर वल अंसाबु वल अज़लामु रिज्सुम मिन अमलिश शैतान फजतनिबू, फरमाया बेशक तुम पर शराब हराम कर दी गई, जुआ जो है वो हराम कर दिया गया, बुत और पांसे जो है वो तुम्हारे लिए हराम कर दिए गए। इन चीजों का कुरान और सुन्नत से हराम होना बिल्कुल वाज़े है। ला तक़रबु ज़िना, फरमाया बदकारी के करीब ना जाओ, बदकारी है और ऐसा जानवर जिसके ऊपर जो है ज़िबा करते वक्त बुलंद आवाज से अल्लाह का नाम ना लिया गया उसको हराम करार दे दिया गया है। यानी मैं अगर पढ़ता चला जाऊं अहादीस और कुरान मजीद की आयात को, मुतअद्दद चीजें, दर्जनों सैकड़ों चीजें जो हैं वो ऐसी मौजूद हैं। यानी ऐसे अहकाम में बस मिसाल जिस तरह फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमुआ, इन आयात में जुमे की नमाज को वाज़ेह तौर पर फर्ज करार दे दिया गया है। अब ये जो सारा सारा सेट मैं अर्ज कर रहा हूं, नमाज हो, रोजा हो, हज हो, जक़ात हो, जिहाद हो, अब ये इसी तरह जो हराम चीज़ें मैंने डिक्लेयर की, इसके अलावा जो हराम है, मसलन कुरान मजीद ने एक मुकाम पर फरमाया कि दो बहनों को एक निकाह के अंदर जमा करना हराम है, बात बिल्कुल वाज़े। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया भांजी और खाला को एक निकाह में जमा करना हराम है, बात बिल्कुल वाज़े। फूफी और भतीजी को एक निकाह में जमा करना हराम है, बात बिल्कुल वाज़े। एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत ही कोई नहीं। जो चीज़ें मैं अर्ज कर रहा हूं दलाइल कतईया के साथ साबित हूं कुरान और सुन्नत से, उनके मुतलक फिर अपनी अकल के घोड़े दौड़ाना, उनके मुतलक यह कहना कि हमारी मस्जिद के मुफ्ती साहब ने यह फतवा दिया, उनके मुतलक यह कहना माज़अल्लाह मेरी अकल नहीं मानती, मैं रिसर्च करूंगा, मैं तहकीक करूंगा, मैं फिर जाके किसी से पूछूंगा, और जो चीजें दलाइल कतईया के साथ साबित हो गई उनके मुतल्लक उसके अलावा कुछ भी गुमान रखना ये शरीयत में हराम का दर्जा है। कुछ भी और सोचना, कुछ भी और ख्याल करना, जो सिफात अल्लाह तबारक व तआला की, फरमा कुल हुवल्लाहु अहद, हबीब फरमा दे अल्लाह एक है, अल्लाहु समद अल्लाह बेनियाज है, लम यलिद वलम यूलद, ना वो किसी की औलाद ना उसकी कोई औलाद। जो चीजें बिल्कुल वाज़े हैं कुरान और हदीस में उसके मुताबिक ना सोचना और उसके अलावा कुछ भी और गुमान रखना ये शरीयत में ऐसा गुमान जो है वो हराम होता है, ऐसा गुमान जो है वो हराम होता है। फरमाया मा कान मुहम्मद नबा अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूल अल्लाह व खातम नबीयीन, ये मेरे मुस्तफा जो है ये अल्लाह के आखिरी नबी और आखिरी रसूल है, उसके अलावा कुछ और गुमान करना यह हराम हो जाएगा। यानी जो बातें कुरान और सुन्नत में क्लियर हैं, जिनके ऊपर दूसरी कोई राय देने की भी गुंजाइश नहीं, जब कुरान और सुन्नत का मामला आ जाए, ये ऐसी हमारे अंदर थोड़ी इल्म से दूरी हो रही है। याद रख लें, मसाजिद हैं, मराकज हैं,
अल्लाह तबारक व तआला सबको आबाद रखें। हमारा ये प्रॉब्लम है कि हम पैसे देकर घरों में वापस चले जाने वाले लोग हैं। हमारा प्रॉब्लम यह है, याद रख लें कि जुमे में आखिर पे आके सबसे पहले वापस जाने वाले लोग हैं। हम दीन की महाफिल को आबाद करने वाले नहीं रहे। अभी आपको मैं ये कहूँ ना, बिलफर्ज कि ये हमारा थेपे पड़ा हुआ, उसके नीचे उंडर थेपे नहीं है, तो उसके लिए 25-30 हज़ार क्राउन चाहिए। मुझे उम्मीद है इसी वक्त इकट्ठा हो जाएगा। जब ये कहूँ ना दरसे कुरान और हदीस की ये एक सिटिंग हम कर रहे हैं, उस वक्त 5-10 बंदे भी नहीं होंगे। हमारा ये प्रॉब्लम है कि दीन का इल्म हमारे बच्चों को हमारे स्कूलों से नहीं मिल रहा, ना इस्लामी ममालक में ना गैर इस्लामी ममालक में। हम खुद अपनी पहली उम्र में अनपढ़ रहे हैं। अब जो दीन का सबक लेना है वो सबक हम दुरुस्त तरीके पर हासिल नहीं कर रहे। अब उसका नतीजा ये हो रहा है कि लोग सारा कुछ करने के बावजूद दीन के उस कॉन्सेप्ट से दूर हैं। भाई किसी की अकल जाए भाड़ के अंदर, जो चीज कुरान और सुन्नत से साबित हो गई वो कहीं सारी दुनिया में उसको चैलेंज करती फिरे। अगर बंदा मोमिन है तो उसके मुतल्लिक कुछ और ख्याल करना कि जो चीज अमले रसूल से वाज़े तौर पर साबित हो, जो कुरान की आयत से वाज़े तौर पर साबित हो, उसके मुतल्लिक कुछ और सोचना ये शरा के अंदर ऐसी बदगुमानी करना है जो कि हराम के दर्जे में चली जाती है। एक अमल हुजूर से साबित है, आप उसके ऊपर अपनी राय देते हैं। एक अमल अल्लाह के कुरान से साबित है, एक अकीदा अल्लाह के कुरान से साबित है, आप उसके ऊपर अपनी राय देते हैं। मोमिन मान लेने वाले को कहते हैं। मोमिन किसका नाम है? मान लेने वाला। यानी ऐसा गुमान रखना, ऐसा ख्याल रखना जो कुरान और सुन्नत में वाज़े हैं, हुजूर के आमाल हैं, हुजूर की सुन्नत में साबित हैं, उनके मुतल्लिक कुछ और गुमान करना जो है ये हराम होता है। और जो बिल्कुल वाज़े हों, जिनमें कोई गुंजाइश मौजूद ना हो। अगली चीज जो बदगुमानी के जुमरे में हराम के दर्जे में आती है वो ये है कि ऐसा मोमिन, ऐसा मुसलमान जो कि जाहरी तौर पर शरीयत पर अमल करता हो, ये बात भी याद रख लें। जो बंदा जाहरी तौर पर शरीयत मुस्तफ़ा पर अमल करता हो, मैंने पहले अर्ज किया ना कि जो बंदा वैसे मोमिन है, मुसलमान है, लेकिन अमली तौर पर हमारी तरह कमजोर है, गुनाहगार आदमी है, उसके मुतल्लिक भी हुस्न ज़न रखना यह मुस्तहब है। ये क्या है बोलिए? मुस्तहब है। बोलिए ना, क्या है? मुस्तहब है। मैं दावा तो नहीं करता लेकिन मुझे उम्मीद ज़रूर है कि अगर कोई बंदा दर्द दिल वाला है तो मेरी, मैंने पहले अर्ज़ किया, मेरी ये बातें लाखों की हैं उसके लिए। मेरी जान इस तरह की बातें हमेशा नहीं मिला करती और हमेशा मिलेंगी भी नहीं, अल्लाह जाने कितना वक्त है। लेकिन इन बातों को समझो, इंसानी मुआशरा इस तरह चलता है। और जो मुसलमान, ये शरीयत का कायदा है, जो मुसलमान भी है और जाहिर उसका दुरुस्त है, बातन का हाल अल्लाह जानता है। कोई बंदा किसी के बातन का हाल जानने का दावा नहीं है। जिसका जाहिर दुरुस्त हो, जो नमाज रोजा हज ज़कात की पाबंदी करता हो, अताअत वालदैन करता हो, इन्फाक फी सबीलिल्लाह करता हो, हलाल कमाता हो, जिसका जाहिर दुरुस्त है, उसके आमाल की तरफ बदगुमानी करना यह शरीयत के अंदर हराम करार दे दिया गया है। यह हराम है शरीयत के अंदर कि जो शख्स अल्लाह के दीन पर जाहरी तौर पर अमल कर रहा है उसके किसी काम और फेल के ऊपर बदगुमानी करना और उसके काम की बुरी निस्बत करना, ये ऐसा फेल है जो शरीयत के अंदर हराम है। अब इसमें जो है वो एक जो है वो मैं बात अर्ज करना चाहता हूं। एक शख्स वो है जो कि खुद हराम नहीं करता लेकिन जहां पर हराम होता है वहां पर चला जाता है और अक्सर जाता है। हम जिन ममालिक में रह रहे हैं इनमें मसाइल सीखने की जरूरत है। मसलन एक शख्स ने, अल्लाह ताला ना करे कोई शख्स ऐसा हो, एक शख्स ने सारी उम्र शराब नहीं पी, सारी उम्र शराब उसने नहीं पी, मगर जहां से शराब मिलती है उन अड्डों पर अक्सर आता जाता है। एक शख्स ऐसा है जिसने सारी उम्र बदकारी नहीं की मगर जहां पर नाचने गाने वाली फाहिशा औरतें जो हैं वो मौजूद होती हैं वहां पे अक्सर उसका आना जाना है। पर हमारे मसाइल में यह बात लिखी है कि एक बंदा हराम जगह पे अक्सर आता जाता हो, उसके मुतल्लक कोई दूसरा शख्स ये कह दे यार ये रोज शराब खाने जाता है, रोज शराब खाने जाता है, पॉसिबल है खुद भी पीता हो। अगर किसी ने यह जुमला बोल दिया, बोलना जरूरी कोई नहीं, बिलफर्ज अगर किसी ने बोल दिया तो शरीयत उस पर गिरफ्त नहीं करती। क्यों गिरफ्त
नहीं करती, इसलिए कि उसकी भी उतनी ही जिम्मेदारी है कि वो हराम की जगह पर लेने क्या जाता है हर रोज। उसको कौन सी मजबूरी है जहां पर एक चीज अल्लाह ने वाजे हराम की, उस हराम के अड्डे पर जाता क्यों है? अगर किसी ऐसी जगह पर जहां पर बदकारी के मौके मौजूद हूं, बंदे ने नहीं की सारी उम्र मगर रोज आना जाना उसका लगा रहता है, तो अगर किसी शख्स ने कह दिया किस बदबख्त ने फलां जुर्म भी किया होगा, शरीयत गिरफ्त नहीं करेगी। क्यों? इसलिए नहीं करेगी कि उससे भी तो पूछना कि तूने अगर कुछ करना नहीं था तो वहां पर रोज लेने क्या जाता था। एक है वो शख्स और एक है वो शख्स जो कभी गया ही नहीं, जिसका ऐसा गुजर ही कोई नहीं, और वो शख्स जो है जाहरी तौर पर भी शरीयत का पाबंद है, उसके किसी अमल की तरफ बदगुमानी करना ये शरीयत ने हराम करार दे दिया। क्योंकि उस शख्स के मतलब कोई बंदा ऐसा गुमान ना रखे, फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनु इज्तनिबू कसीरन मिनज़्ज़न्नि इन्ना बादज़्ज़न्नि इस्मुन, फरमाया कसीर गुमानों से बचा करो, इसलिए कि बहुत से गुमान ऐसे होते हैं जो कि गुनाह हो जाते हैं, बहुत से गुमान ऐसे होते हैं जो कि गुनाह होते हैं। और तुम तो गुनाह करोगे उसका अगले का तो बिगड़ेगा कुछ नहीं, अगर वो नेक आदमी है, अगर वो राह रास्त पे सिराते मुस्तकीम, उसका क्या बिगड़ेगा? उसका तो बिगड़ेगा कुछ नहीं, तुम जहन्नम का अजाब खरीद लोगे। इन्ना बादज़्ज़न्नि इस्म, फरमाया कई गुमान ऐसे हैं, कई गुमान ऐसे हैं जो कि गुनाह होते हैं, जो कि क्या होते हैं बोलिए, गुनाह होते हैं। नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरम काबा के अंदर खड़े हैं, अल्लाह ताला बार बार हम सबको ज़ियारत अता फरमाए। जो लोग इस साल जा रहे हैं वो हरम काबा को देखें, तो मेरी इस हदीस पाक जो मैं सुनाने लगा इसको भी याद रख लें। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरम काबा में खड़े हैं, काबतुल्लाह की जियारत कर रहे हैं हुजूर, और जियारत करवा रहे हैं काबा को अपनी। हुजूर हरम काबा में खड़े खाने काबा की तरफ देख के मुतवज्जे होते हैं और फरमाते हैं मरहबा ए काबा मरहबा, मरहबा ए काबा मरहबा, तुझे अल्लाह ने बड़ी इज्जत दी है, बड़ी तौकीर दी है, बड़ी अजमत दी है, मरहबा तुझे मरहबा हो, तुझे मुस्तफा की तरफ से मुबारक हो कि तुझे खुदा ताला ने इज्जतों के ताज पहनाए हैं, अजमतों के ताज पहनाए हैं, फजीलतों के ताज पहनाए हैं, तू बड़ा अजीम है अल्लाह की बारगाह में, ए काबा तेरी बड़ी इज्जत है, बड़ा मुकाम है, बड़ा रुतबा है, मगर एक बंदा मोमन का रुतबा अल्लाह की बारगाह में काबा तुझसे भी ज्यादा बुलंद है। यह हुजूर का फरमान है, फरमाया काबा अल्लाह की बारगाह में एक बंदा मोमन का रुतबा तुझसे भी ज्यादा बुलंद है। और साथ ही इरशाद फरमाया, फरमाया काबा तेरे मुतल्लक अल्लाह ने सिर्फ एक चीज को हराम किया, सिर्फ एक चीज को हराम किया, वो क्या कि खाने काबा की हुदूद में, हुदूद मक्का में किताल हराम है, हुदूद मक्का में तलवार नहीं उठाई जा सकती, जंग करना हराम है। हुजूर ने फरमाया वलीन से लेकर आखरीन तक अल्लाह ने हुदूद मक्का के अंदर, हुदूद काबा के अंदर जंग को हराम किया, सिर्फ मेरे मुस्तफा के लिए अल्लाह ने जायज किया, वो भी दिन का थोड़ा सा हिस्सा जायज किया। फरमाया जो पहले लड़े उन्होंने भी हराम किया, जो क़यामत तक वहां पर लड़ेंगे वो भी हराम करेंगे। फरमाया काबा तेरे मुतल्लक अल्लाह ने एक चीज को हराम किया, वो ये कि तेरे अंदर किताल करना हराम है, मगर बंदा मोमन की इज्जत अल्लाह के यहां तुझसे ज्यादा है कि अल्लाह ने बंदा मोमन के मुतल्लक तीन चीजों को हराम किया है, वा दमहू वा मालहू, फरमाया अल्लाह ने मोमन का मोमन के ऊपर खून हराम कर दिया है, अल्लाह ने मोमन का मोमन के ऊपर माल हराम कर दिया है, और अल्लाह ने मोमन के मुतल्लक बदगुमानी करने को हराम करार दे दिया है। फरमाया मोमन के मुतल्लक तीन चीजें हराम है। जो बंदा मोमिन है, अल्लाह की राह पर कायम है, जाहिरन बातन का मामला अल्लाह की सुपुर्द होता है। फरमाया जो जाहिरन शरीयत मुस्तफा पे कायम है, फरमाया काबा उस मोमन की शान तुझसे भी ज्यादा है कि तेरे मुतल्लक एक चीज हराम करार दे दी गई, मोमन के मुतल्लक तीन चीज हराम की गई कि हर मोमन का माल जो है एक दूसरे पर हराम है। मोमन मोमन की चोरी नहीं कर सकता, मोमन मोमन को डाके नहीं मार सकता, मोमन मोमन का माल लूट के खा नहीं सकता। फरमाया मोमन का मोमन पर खून हराम है, ये दहशतगर्दी की जैकेटें पहन के मस्जिदों में नहीं जा सकता, ये अपनी बरादरी इज्म के नाम पर किसी के खून के परखचे नहीं उड़ा सकता। फरमाया और इसी तरह जिसका माल हराम है, जिसका खून हराम है, इसी तरह फरमाया एक मोमन की दूसरे मोमिन के मुतल्लिक बदगुमानी करना यह भी हराम है।
ये अल्लाह तबारक व तआला और अल्लाह के प्यारे रसूल ने ये तरीक़ेकार हमें ज़िंदगी का दिया। फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज्तनिबू कसीरन मिनज़्ज़न्न, फरमाया ऐ अहले ईमान कसीर ज़न और बदगुमानियाँ जो उनसे बचा करो। क्यों? इन्ना बादा ज़न्नि इस्म, फरमाया बेशक गुमानों में से कई गुमान ऐसे होते हैं जो के गुनाह होते हैं। अल्लाह तबारक व तआला हमें एक दूसरे के मुतल्लिक पॉजिटिव सोच रखने की तौफीक अता फरमाए और हुस्न ज़न रखने की तौफीक अता फरमाए और एक दूसरे के मामलात को अच्छे तौजीह उसकी करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग़।